ये इसकी इतनी खुश्क है कि सही नहीं हो रही, सीधी नहीं हो रही। दोस्तों इसको हम जो नई चैन डालेंगे, ये देखिए होंडा कंपनी की असल जेन्युइन चैन है। दोस्तों इसको डालने का अक्सर मकसद ये है कि बाइक हमारी तो बहुत अच्छी है, नई है, इसलिए इसको अच्छी चीज़ डालने से इसकी लाइफ बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। रोनली फैन वगैरह की डालने से आर्जी तौर पर उसकी आवाज़ें ठीक हो जाती हैं। दोस्तों यही मेन चीज़ें होती हैं जो बाइक को अच्छा बनाती हैं, अच्छा चलाती हैं। असल ओरिजिनल वाले टाइमेक चैन और उसकी गोट जो है ना, वो भी हम ओरिजिनल वाले डालेंगे। ये हम इसको टाइमेक चैन डाल के आपको दिखाते हैं, बहुत आसानी के साथ ये डल जाती है। दोस्तों इसकी अगर टाइमेक चैन आवाज़ दे रही हो ना आपकी बाइक की, तो इसमें और बहुत सारे नुकसानात होते हैं। इसमें जब टाइमेक चैन ख़राब होती है या लूज़ हो जाती है, दोस्तों इसकी ऑयल पंप की गरारी जो है ना, उसके ऊपर पूरी बैठ के चैन नहीं चलती, और उसका ऑयल जो होता है ना, वो पूरी स्पीड के साथ जो मोटरसाइकिल में वर्क नहीं करता, जिसकी वजह से गाड़ी के नुकसानात जो है ना बढ़ जाते हैं।